أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل تعالوا واتلوا ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم ولا تقربوا الفواحش وما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله الا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون ولا تقربوا مال اليتيم الا بالتي هي احسن حتى يبلغ اشده واوفوا الكيل والميزان بالقسط لا نكلف نفسا الا وسعها صدق اللہ سورہ الانعام سے چند آیات آپ کے سامنے تلاوت کی ہیں میں نے ان کا ترجمہ اس طرح ہے کہہ آؤ میں پڑھ کر سناؤں جو تمہارے رب نے حرام کیا ہے تم پر واجب ہے کہ تم اس کے ساتھ کسی چیز کو شریک نہ کرو اور ماں باپ کے ساتھ احسان کرو اور اپنی اولاد کو مفلسی کی وجہ سے قتل نہ کرو ہم تم کو رزق دیتے ہیں اور ان کو بھی اور بے حیائی کی باتوں کے ہی مت جاؤ جو ان میں سے ظاہر ہوں اور جو چھپی ہوں اور اس جان کو جسے اللہ نے حرام قرار ٹھہرایا ہے قتل نہ کرو مگر حق پر اس کا تم کو حکم دیتا ہے تاکہ تم عقل سے کام لو اور یتیم کے مال کے پاس نہ جاؤ مگر اس طریق پر جو بہت اچھا ہو یہاں تک کہ وہ اپنی جوانی کو پہنچ جائے اور ماپ اور تول کو انصاف کے ساتھ پورا کرو ہم کسی جی کو مکلف نہیں کرتے مگر اس کی وسعت کے مطابق اور جب تم بات کہو تو عدل کرو اگر یہ قریبی ہو اور اللہ کے عہد کو پورا کرو اس کا تم کو اللہ حکم دیتا ہے تاکہ تم نصیحت کرو یہ سارا مضمون جو ہے ان آیات میں اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا ہے یہ ہے ایک معاشرہ یا ایک جماعت یا ملک جس کا نقشہ کھینچا گیا ہے کہ یہ اللہ تعالیٰ یہ ہم سے توقع کرتا ہے یہ ہونا چاہیے یہ آئیڈیل ہے اور اس کی بنیاد خدا تعالیٰ کی ذات پر کامل ایمان پر رکھی ہے تو کوئی جماعت کوئی معاشرہ یا قوم امن اور اطمینان کی زندگی بسر نہیں کر سکتی اور نہ ہی حقوق العباد قائم رہ سکتے ہیں جب تک کہ فرد یا یہ قوم خدا کی ہستی پر پورا پر یقین نہ رکھے جب معاشرہ یا قوم کامل یقین رکھے گی کہ خدا موجود ہے اور ہمیں دیکھ رہا ہے تو پھر ہمیں اس کے حضور پیش ہو کر جواب دینا ہے تو ایسی سوسائٹی امن اور سکون سے زندگی بسر کر سکے کیونکہ یونیورسل لاس کے نیچے انسان جب کام کرتا ہے تو پھر کوہیرٹی ہوتی ہے اور ساری کی ساری قوم ایک طرف چلتی ہے ایسے ایمان کے بغیر حقوق العباد کی بجاوری بھی ممکن نہیں ہوتی جب تک ہم اللہ پہ یقین نہ کریں گے تو حقوق دونوں قسم کے انسان بجا نہیں جا سکتا اور حقوق العباد کی نگہداشت کے بغیر دنیا میں امن قائم ہو ہی نہیں سکتا اس کے بعد یہاں خدا تعالیٰ کی مخلوق کا ذکر ہے خدا تعالیٰ کی عبادت کرنے کا مرکزی مقصد یہی ہے کہ ہمارے اعمال سے ظاہر ہو
कि हम खुदा की मखलूक की खिदमत के लिए पैदा किए गए, और इसके साथ ही साथ हुकूमत ऐसी होनी चाहिए कि माशरा में अदल व इंसाफ होता हुआ नज़र आए, जो कि आजकल बिल्कुल नज़र नहीं आता। घरों में, कारखानों में लोगों के हकूक अदल व इंसाफ से ही अदा हो सकते हैं, साथ ही साथ इससे ज़्यादती ना हो और किसी से बेजा खसूसी रियायत भी ना हो। फिर नाजायज़ तौर पर मुस्तहिक लोगों के हकूक पायमाल ना हो, तो ये एक हकीकी तौर पर पुरअमन मुआशरे की बुनियाद बनती है। यहाँ अल्लाह ताला ने कहा कि इनको सुना दो, कह दो, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हिदायत की जा रही है। खुदा ताला ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुखातिब किया, कुल तालु, इनसे कहो, इनसे कह दें कि आइए मेरी बात सुने, मैं तुम्हें खुदा के अहकाम सुनाता हूँ। किस खुदा के साथ तारीफ अल्लाह की बताई है? रब्बा को, जो तुम्हारा रब है, जो तुम्हारी रबूबियत करता है। तमाम किस्म की चीज़ें जो हमें चाहिए हमारी ज़िंदगी को गुजारने के लिए, वो अल्लाह ताला ने हमें मुहैया की है, और यही रबूबियत है। फिर साथ हिदायत भी दी, तरीका भी बताया। फिर वो अल्लाह ताला हमें अखलाक आलिया सिखाना चाहता है, ताकि हम मखलूक के लिए बाबरकत बन जाए। सबसे पहला हुक्म यहाँ जो दिया जा रहा है, वला तुशरुकु बिही शैयन, शिर्क न करो। अल्लाह ताला को ये बात हरगिज़ हरगिज़ पसंद नहीं है कि इंसान किसी चीज़ में, किसी मामले में ये ख्याल करे कि अल्लाह के अलावा भी कोई शय जो है वो इंसान के काम आती है। तो शिर्क से मना किया, कहा खुदा पर ईमान लाओ और किसी को इसका शरीक न ठहराओ। क्या तुम देखते नहीं कि वही इस कायनात का पैदा करने वाला? हम ऑब्जर्व कर दें, ये तफक्कर हूँ ना फिकल के समाबाद, तफक्कर करो, देखो, गौर करो कि जो कुछ हो रहा है, जो ये कायनात चल रही है, ये कैसे चल रही है, इसका चलाने वाला कौन है? तो इंसान खुद ब खुद ही खुदा की तरफ पहुंच जाता है, उसका इस पर तसर्रुफ है और वही इसको चलाता है, कोई इसकी हुकूमत में हिस्सेदार नहीं हो सकता। बड़े बड़े अजीमुल खलकत सियारे, जैसे हम ऑब्जर्व करते हैं सूरज, चांद, सितारे, उसके आगे भी सियारे हैं, तो इनको पैदा करने वाला वही खुदा है और ये हमारी खिदमत के लिए लगाए गए। सूरज को अल्लाह को ताला का कोई तल्लक नहीं, खुदा को कोई फ़ायदा नहीं पहुंचता, इंसानों के लिए है, मखलूक के लिए। इसी तरह बाकी तमाम चीज़ें, फिर इन चीज़ों की अपनी कोई मर्जी नहीं है, खुदा के ताबे हैं। जो हुक्म अल्लाह ने इनको दे रखा है, जो कानून बना रखा है, उस कानून के मुताबिक ये अमल करते हैं। लेकिन लोग आजकल भी, उस ज़माने में तो खैर बहुत जब कुरान नाज़िल हुआ, आजकल भी लोग तवहम परस्त होते हैं इन चीज़ों को देख के, उनकी अफादियत देख के बाद सोसाइटीज अब भी जो है इनकी परस्तिश करते हैं कि सूरज हमें गर्मी दे रहा है तो सूरज अच्छा लगता है उनको, चांद हमें चांद नहीं देता है, अल्लाह जात उगाने में मदद करता है, तो लोग इनको पूजना शुरू कर देते हैं। लेकिन अल्लाह ताला फरमाता है ये चीज़ें तुम्हारे लिए मुसफ़र कर दी गई हैं, तुम्हारे फ़ायदे के लिए बनाई गई हैं, तुम क्यों इस पर गौर नहीं करते? फरमाया तस्जुदु वश्शम्स वल्कमर वस्जुदु लिल्लाहि वखलक़हुम, सूरज और कमर की परस्तिश ना करो, तुम इनकी ताकत व कुदरत को देख कर इनको सजदा करने लग जाते हो, लेकिन जिस ज़ात ने इनके अंदर ये कुदरतें रखी हैं वो बड़ी ही अज़मत वाला है। और इस तमाम कायनात तुम खुदा की इबादत करो, जो इस तमाम कायनात को पैदा करने वाला और चलाने वाला है। इनके सिवा अगर कोई चीज़ अजीम है तो फिर वो अल्लाह के पैदा करदे रसूल और फरिश्ते हैं, जो अल्लाह के यहाँ कोई दर्जा रखते हैं, लेकिन वो भी इबादत के लायक नहीं है क्योंकि वो भी खुदा ही के मोहताज हैं। और ये तमाम चीज़ें जो मैंने गिनवाई हैं, इन पर उनका भी कोई कंट्रोल नहीं कि वो भी हमारी तरह इंसान है। दूसरी कौमों में कोई रामचंद्र और लॉर्ड कृष्णा को खुदा मानती है और कोई हज़रत मरियम की परस्तिश करती है, और कुछ यही हाल आजकल हमारे मुसलमानों का है जो अपने पीर। इसी तरह नबी करीम ने अपने करीबी
इनको उन्होंने इनको खुदा बना लिया दूसरी कौमों ने। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने करीबी रिश्तेदारों को कहा, जिनमें इनकी बेटी फातिमा और फूफी भी शामिल थी, कि रोज़े क़यामत मैं तुम्हारे किसी काम ना आऊँ और तुमसे मेरी रिश्तेदारी तुम्हारे किसी काम ना आएगी। वहाँ तुम्हें सिर्फ अपने आमाल से पेश होना होगा और वही तुम्हारे काम आएगा। फरमाया, ई तू नी बे आमालिकम वला बे अनसाबिकम, वहाँ तुम्हारा हसब व नसब यानी मेरे साथ नस्बत काम नहीं आएगी। और इन आयात में पहली बात जो फरमाई हुई है कि ला तुशरिकू बिही शैयन, इस कारखाने कुदरत में खुदा का कोई हिस्सेदार है ही नहीं। चुनांचे इंसान को चाहिए कि वो मज़ाहिर कुदरत यानी सूरज चांद और सितारों की परस्तिश ना करे, क्योंकि ये चीज़ें इंसान को खुदा के करीब नहीं ला सकती। इसी तरह रामचंद्र जी, लॉर्ड कृष्णा, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के सामने सर ना झुकाया जाए, ये उन कौमों का जिक्र हो रहा है। एक मुशरिक इंसान और एक मोहद इंसान का मुकाबला हरगिज़ हो ही नहीं सकता। एक इंसान शिर्क करता है तो वो फिर बहुत सी चीज़ों से खौफ सजा होता रहता है, और जो खुदा को जानता है पहचानता है उसको कोई चीज़ कोई शक कोई कुछ नहीं होता। खुदा की तौहीद पर जोर देने के बाद मखलूक की खिदमत पर अल्लाह ताला ने यहाँ जोर दिया है। मखलूक में सबसे ज़्यादा मुकदम माँ बाप को रखा गया। फरमाया, बिल वालिद यानी सबसे अच्छा अमल हमें बताइए। हुज़ूर नबी करीम सवाल हुआ, फरमाया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, अस्सलात वाला वक्त है, वक्त पर नमाज अदा किया कर, वह बिर वालिदैन और वालिदैन से हुस्ने सलूक किया कर। ये दो चीज़ें हो गई। फिर फरमाया, वाल जिहाद फी सबीलिल्लाह, खुदा ताला के रास्ता में जिहाद किया कर, और वालिदैन की तकरीम इबादत इलाही के बाद बयान फरमाया। इसका दर्जा आप देखें, इबादत इलाही और माँ बाप की खिदमत को एक दूसरे के साथ जोड़कर बयान किया गया है। इस तरह से माँ बाप की इज्जत और रुतबा का अंदाज़ा आप खुद लगा सकते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वसूद कल्बी मुलाजा हो, जहाँ पर वालदैन की खिदमत का हुक्म कुरान मजीद में आया, वहीं साथ ही हदीस में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अकरमु औलादकुम, यानी तुम अपनी औलाद की तकरीम करो। देखिए दोनों को बैलेंस किस तरह कायम किया है। औलाद को कहा है कि खिदमत करो अपने पेरेंट्स की जिस तरह उन्होंने खिदमत की, लेकिन वालदैन को कहा कि औलाद की इज्जत कायम करो। एक औलाद माँ बाप की होती है, लेकिन एक और औलाद होती है मसलन पूरी कौम के नौजवान आपकी तरह औलाद की तरह होती है आपके लिए। कुरान करीम का बगौर मुताला किया जाए तो हमें इसकी मिसालें मिलती हैं। अल्लाह ताला ने खुद हमारे लिए मिसालें दी। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे को या बुनैया कहा, कि लफ्ज़ से खिताब किया कि ऐ मेरे प्यारे बेटे, और उनको फिर जहाँ हुक्म देते हैं कहा, इन्नी आरा फिल मनाम है इन्नी अज़ब का, हमारे परवरदिगार ने जो हमारी रुबूबियत कर रहा है और जिसने हमारी ज़िंदगी के सब असबाब हमें मुहैया कर रखे हैं, ऐ बच्चे उसने मुझे ख्वाब में दिखाया है कि मैं तुम्हें ज़िबा कर रहा हूँ। और इसके जवाब में बेटे ने भी कमाल इताअत और शफकत से खिताब करते हुए कहा, इफ़ल मा तोमर, ऐ मेरे प्यारे अब्बा जान, जो हुक्म आपको मिला है आप वो कर दिखाइए, मैं इसके लिए तैयार। और यूँ माँ बाप और औलाद की तकरीम हमें कुरान व हदीस ने सिखा दी दोनों चीज़ें। इस तरह कौम की कौम को आदाब सिखा दिए। फरमाया, लैसा मिन्ना मन लम यू किर कबीरना व लम यरहम सगीरना, वो शख्स हम में से नहीं जो हमारे बुज़ुर्गों की इज्जत नहीं करता और जो छोटों से रहम से पेश नहीं आता। ये हदीस शरीफ है। आगे कुरान में जो आया है सबक हमारे लिए वो है, वला तक्तलु औलादकुम मिन इम्लाक, यहाँ मिन इम्लाक से मुराद यही होगी जैसे खशियत इम्लाक का आता कि उस डर से कि कमी ना हो जाए या तंगी ना हो जाए, तुम औलाद को उसी अच्छी तरह परवरिश करो, उसको अच्छी से अच्छी तालीम दिलाओ, उसके अच्छे से अच्छे अखलाक बनाओ, ताकि वो कौम का अच्छा फ़र्द बने और तुम्हारे लिए भी वो नेकी हो
खुशी का बायस हो। तंगी और नादारी के डर से तुम औलाद को कत्ल भी ना करो, ये उस जमाने में होता था, क्योंकि रिस्क जो है वो अल्लाह के अख्तियार में है, अल्लाह उसके मुताबिक आपका रिस्क जो है वो बढ़ा देता है। आगे फरमाया वला तकरबुल फवाहिश, यानी गुनाह की बातों के नज़दीक ना जाओ। ये अमली सबक दिए जा रहे हैं, यानी बदकारी, बेहयाई, बदध्यानती और कत्ल मुकातला के करीब मत जाओ। फरमाया वमा ज़हरा मिन्हा वमा बतन, बहुत सी बातें हम जाहिर पे करते हैं, बहुत सी हम साजिशें दिल में करते रहते हैं, और बहुत सी बातें फलां के खिलाफ इस तरह का टीवी पे नज़र आ रही हैं, मीडिया जो है बड़ा आज़ाद बल्कि मादर पिदर आज़ाद, इससे मुआशरा में हर किस्म की बुराई फैल रही है, हम खुद देखते हैं। अय्याशी के लिए पैसा चाहिए तो वो भी सिर्फ हराम कामों से मिल सकता है। फिर बुरे कामों के बाद नतीजे इंसान जुए में अपना सब कुछ हार देता है। फिर अल्लाह तबारक ताला की ज़ात व बरकत है जो इंसान की फलाह चाहती है, बहबूद चाहती है, ताकि अल्लाह ताला ने जो कुछ बनाया है इस दुनिया में वो अमन और चैन की ज़िंदगी में इंसान उसको इंजॉय कर सकता है, अदरवाइज़ नहीं। आज क्या ज़िंदगी है हमारी, हर तरह से ख़तरा है, बम ब्लास्ट हैं, मार कुटाई है, कत्लो गारत है, क्या है? तो कोई इंसान चैन से नहीं है, सुकून से नहीं है, उसी का यहाँ अल्लाह ताला ने जिक्र किया। इस दुनिया में आराम और सुकून से रह सके इंसान और अपने मौला की रजा पर कदम मारते हुए नेक और साले अमल करे, उसकी खुशनुदी को हासिल करे। और फिर जो दूसरी दुनिया जो हमारी अल्लाह ताला ने बना रखी है, इस ज़िंदगी की मकसद एंड होने के बाद शुरू होती है, वहाँ हमें एक दर्जा मिले और अल्लाह की रजा हमें हासिल हो जाए। इसी से बचने की तलकीन यहाँ की जा रही है। आगे फरमाया वला तक्तलु नफ्स अल्लती हर्रम अल्लाहु इल्ला बिलहक, किसी नफ्स को कत्ल नहीं करना। बार बार अल्लाह ताला ने कई जगह बयान फरमाया कि इंसान को इंसान का कत्ल जायज़ नहीं है बगैर वजह के, कत्ल नहीं करना, और आज यही कुछ हो रहा है। इसमें इस शख्स को भी मना किया गया है, साथ ही साथ कौमों को भी, पता देखने वाला कोई नहीं होता और खुद कमज़ोर होता है। इनके करीबी जो हैं वो बहाने से इनके बागात खलियानों को खा जाते हैं। किसी इंसान का माल उड़ा लेना फरमाया हराम है, जैसा कि इसके खून कर देना वो भी हराम है। फरमाया ना ही किसी की जान लो और ना ही किसी का माल, ये दोनों तुम्हारे लिए हराम। फिर अगला हुक्म दिया है कि नाप तोल में कमी ना करो, क्योंकि रोज़मर्रा की हमारी ज़िंदगी में ये चीज़ें काम आती हैं, इसलिए इनका जिक्र चल रहा है। बौफुल कैला बल मीज़ान बिल किस्त, नाप तोल में कमी करने से मुआशरे में किस कदर बिगाड़ पैदा होता है, और आज देख लें आप हमारे यहाँ क्या हुआ। हर शख्स बीमार है क्योंकि नाप तोल सही नहीं है और उसमें कुछ ना कुछ मिला देते हैं। इससे इस सोसाइटी में एक इज़्तिराब पैदा होता है, आज हमारा मुआशरा इसकी गवाही दे रहा है। फरमाया ऑफ, पूरा पूरा माल तोल कर दिया करो, इसमें ज़रा बराबर कमी ना हो, और साथ ही कहा बिलकिस्त, अदल के साथ, तुम्हारे सामने अदल, कोई तुम्हें देख नहीं रहा होगा। और कुरान ऐसी मिसाल भी पेश करता है कि जब तुम दूसरों से माल लेते हो तो खूब परखते हो, इसमें कोई नक्श ना हो, पूरा हो, वजन में पूरा हो, रंग व शक्ल पूरी हो, ठीक हो, लेकिन जब तुम देते हो तो चलाकी करते हो और उसमें हेरा फेरी करते हो। फरमाया इंसाफ करो, क्योंकि इसके बगैर हकूक की हिफाजत हो ही नहीं सकती। वाइजा कुल तुम फादलो, इंसाफ से काम लो, वलो कान अजा कुर्बा, ख्वाह ये तुम्हारे किसी करीबी या रिश्तेदार के खिलाफ ही गुनाह हो। हजरत साहब के ज़माने में एक ऐसा ही किस्सा हुआ था, हजरत साहब की वालद साहब की जो ज़मीन थी उसके साथ किसी सिख की ज़मीन थी, तो उनके कुछ दरख्त जो थे वो हजरत साहब की ज़मीन, तो हजरत साहब ने अपने बाप से सुन रखा था। वो दूसरा शख्स बड़ा चलाक था, उसने हजरत साहब की गवाही जो थी वो लिख दी, तो कि ये झूठ नहीं बोलेगा, तो वही बात हुई। हजरत साहब से मजिस्ट्रेट ने पूछा कि क्या आपको पता है कि ये दरख्त, उन्होंने कहा हाँ, वालद साहब ने कहा था कि ये नहीं है, अब इससे बड़ी गवाही क्या होगी, तो उनके खिलाफ़ फैसला हो गया। तो यही यहाँ हुक्म दिया गया है
کہ گواہی دو سچی گواہی دو چاہے وہ اپنوں کے خلاف ہی ہو. ہمیں چاہیے کہ آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم اور اس قرآن کی جو ہدایات ہیں ان پر ہم عمل کریں تاکہ ہم تمام ان خرافات سے بچ سکوں. فرمایا ذالکم وصاکم بہ لعلکم تذکرون, ہم تمہیں وصیت کے طور پر ان احکامات کی پیروی کرنے کو کہہ رہے ہیں. اللہ تعالیٰ نصیحت کرتا ہے, وصیت کرتا ہے ہمیں ہماری اچھائی کے لیے, ہماری بھلائی کے لیے, ہماری خیر خواہی کے لیے, لیکن ہم اس پہ عمل نہیں کرتے کیونکہ اسی میں ہماری فلاح ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اللہ کا تقویٰ کرو اور اسے یاد رکھو تب تم نجات پاؤ. لیکن آگے ایک لفظ بنا, انا ھذا صراطی مستقیمہ, یہی میرا رستہ ہے, یعنی حضور نبی اللہ تعالیٰ کی طرف لے جانے والا. ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ ایک دفعہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک سیدھا خط کھینچا, زمین پر صحابہ بیٹھے ہوئے تھے اور اس کے گرد زمین پر اور بہت سے خط کھینچ گئے اور فرمایا کہ یہ درمیانی رستہ جو سیدھی لکیر میں نے کھینچی ہے وہ صراط مستقیم ہے, سیدھا رستہ, اور جو باقی ہے وہ تمام گمراہی کی طرف لے جانے والے ہیں. تو فرمایا فتبعوا, ہو اس کو اپنا حقوق کے حقوق کی حفاظت کا ذکر بھی ہے. پھر یہ تمام چیزیں انسان کو باریک در باریک تقویٰ کی طرف لے جاتی ہیں. وما الینا الا البلاغ, اللہ ہمیں توفیق دے کہ ہم ان پر عمل کریں. یہ کل جو دن آ رہا ہے ہفتے کا دن, تو پچھلے جمعے کو ہفتے کو ہم نہیں رکھ سکے کسی وجہ سے, تو عید میلاد النبی ہم کل انشاءاللہ منائیں گے. عصر کے بعد شروع ہوگا, مغرب تک جائے گا, مغرب سے کچھ آگے, اور اس کے بعد آپ کو عشائیہ بھی دیا جائے گا. سب خواتین و حضرات بچوں سے درخواست ہے کہ عصر کی نماز میں شامل ہو جائیں تاکہ وقت پر آ جائیں. دوسرا, ایک دوست بھائی عاطف نثار, اس کے کچھ پرچے ہیں, اس کے لیے دعا کریں. اور تیسرے, ہماری جماعت پہ کچھ اس وقت مشکلات ہیں سفید دہلی میں اور پشاور میں اور سرائے نورنگ میں, ان کے لیے درد دل سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ان کی مشکلات دور کرے, اللہ ان کے حامی و ناصر ہو اور اللہ ہمیں بھی بچائے. بہت سی آفات دنیا میں ہوتی ہیں جو آ جاتی ہیں انسان کے سامنے. الحمدللہ الحمدللہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیه ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من یهده اللہ فلا مضل له ومن یضلل فلا ہادی له ونشهد ان لا الہ الا اللہ وحده لا شریک له ونشهد ان محمدا عبده ورسوله. درود مشمار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما بارك